अगर आप कभी किसी मुश्किल घड़ी में पड़ते हैं तो भगवान शिव के बारे में एक बात याद रखिएगा कि आपको इस घड़ी में जो लाया है, क्या उसे फिक्र नहीं आपको बाहर निकालना? बिल्कुल है, लेकिन वो ये देख रहा है और वो जानना चाहता है आपकी सहनशीलता, आपका बर्ताव, आपका त्याग, आपका समर्पण। यकीन मानिए, मन का हो तो अच्छा, ना हो तो और अच्छा, क्योंकि जो कुछ उसने सोचा होगा आपके बारे में वो आपसे बेहतर सोचा होगा। तो जब कभी जीवन में परेशानी आए तो सोचिए कि जो शिव ने सोचा है, यकीन